वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं पनीर कीमा, जो कि चिकन का कीमा है, चिकन विंग्स और पनीर। तो यहाँ मैंने 200 ग्राम पनीर लिए हैं और 250 ग्राम चिकन विंग्स है, चिकन का कीमा, जो कि मैं बोनलेस चिकन लेके आई थी तो उसका मैंने घर पर ही किया है। 2 तेज पत्ते, 8 से 10 काली मिर्च, लौंग, 2 दालचीनी, 1 बड़ी इलायची और 1 फूल। देन मैंने यहाँ 1 प्याज लिया है और 8 से 10 कलियाँ लहसुन की और 2 हरी मिर्च, जिनको मैंने इसे क्रश करके बारीक पेस्ट बना लिया है। देन हाफ टेबल स्पून हल्दी, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत अच्छा कलर आता है, तो ये 1.5 टेबल स्पून लाल मिर्च। गरम मसाला 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर, कोरिएंडर पाउडर 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून नमक। तो फटाफट और ऑयल बनाने के लिए तो फटाफट से बनाते हैं। चलिए, तो गैस पर हमने पैन रख दिया है, तो डालते हैं ऑयल। पैन गर्म हो चुका है तो 1 बिग स्पून ऑयल डालेंगे। देन हम डालते हैं ये जो खड़े मसाले हैं हमारे, तेज पत्ता, इलायची, लौंग, काली मिर्च। बस ये हल्का सा तड़कते हैं, फिर हम डालेंगे इसके अंदर जो हमने लहसुन प्याज हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है वो। ये बहुत ही डिलीशियस डिश बनती है। तो गरम मसाला हमारा तड़क चुका है, अब हम डालेंगे इसके अंदर जो हमने ये पेस्ट बनाया था वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मसाले को हमें बहुत अच्छे से भुनाई करनी है, जब तक कि पूरी तरह से दानेदार मसाला अच्छे से पिंक ना हो जाए, बहुत अच्छे से भुन ना जाए, तब तक हम इस मसाले को भुनेंगे कम से कम 15 मिनट तक। 5-5 मिनट के गैप में हम इसको चेक करते रहेंगे। तो जो चिकन कीमा हम बनाते हैं उसमें थोड़ा सा अलग ट्विस्ट है ये पनीर के साथ, तो ये इसका बहुत ही अलग सा टेस्ट आता है। बिल्कुल नई डिश है ये और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है खाने में। बच्चों को भी बड़े शौक से खाते हैं बच्चे भी, बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो हम ये 5-5 मिनट के बीच में इसको चेक करते रहेंगे ऐसे ही। 5 मिनट हो चुके हैं, मसाला हमारा अच्छे से भुन रहा है। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये मसाले, नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया, गरम मसाला। इसको अच्छे से भूनेंगे 5 से 10 मिनट तक। फिर से हम इसको ऐसे ही भूनेंगे। इस टाइम हम हल्का सा पानी ऐड करेंगे, बिकॉज थोड़ा सा मसाला लग सकता है नीचे, इसलिए थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे। देख सकते हैं तेल ऊपर आ चुका है, मसाला अच्छे से भुन गया है। तो हम 2 मिनट और भुनने के बाद इसके अंदर चिकन मील्स ऐड करेंगे। तो चलिए करके इसके अंदर चिकन मील्स ऐड। तो आप देख सकते हैं इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। तो ये मिक्स करने के बाद चिकन कीमा पानी भी छोड़ेगा, तो हम इसको ढककर पकाएंगे 5 से 10 मिनट के लिए। तो ये बहुत अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स हो जाएगा। पनीर हम लास्ट में डालेंगे, क्योंकि पनीर आसानी से बहुत जल्दी से गल जाते हैं, इसलिए। और इसकी लास्ट में हम गार्निशिंग करेंगे कोरिएंडर लीव्स के साथ। तो हम 5-5 मिनट के गैप में इसको चेक करते रहेंगे। तो चिकन को पकने में कम से कम 20 मिनट लगेंगे, तो आप लो फ्लेम पर इसको हर 5-5 मिनट के गैप के बीच में चेक करते रहें।
देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से हमारा भुन रहा है, तो हम चेक कर लेते हैं 5 मिनट और, देन फिर से ढककर हम पकाएंगे। तो कीमा हमारा रेडी है, तेल बिल्कुल ऊपर आ चुका है, बहुत अच्छे से मसाला मिक्स हो चुका है। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें पनीर, और इसको बहुत ज़्यादा चलाना नहीं है, बस एक बार चलाना है ताकि मसाला इसके अंदर कोट हो जाए, पूरा अंदर तक टेंडर हो जाए। एक बार चला के हम इसको छोड़ देंगे और हमें इसको सिर्फ 5 से 7 मिनट पकाना है, ऐसे ही बिना हिलाए ढककर। देन हम गैस को कर देंगे बंद और डिश हो जाएगी हमारी रेडी। तो ढक देते हैं और हम इसमें हाफ़ कोरिएंडर अभी डाल देते हैं ताकि इसमें बहुत अच्छी कोरिएंडर की खुशबू आ जाएगी। देन हाफ हम गार्निशिंग के लिए डालेंगे। तो बनकर रेडी है हमारा चिकन कीमा। तो करती हूँ फटाफट से इसको डिश आउट। तो बनकर रेडी है हमारा पनीर कीमा, माशाल्लाह से बहुत अच्छा बना है। तो प्लीज़ आप भी मेरी तरीके से ट्राई करें, बहुत ही डिलीशियस डिश है। और कमेंट करके बताएं कैसी बनी है। प्लीज़ डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल विच इज़ लाइफ इज़ ब्यूटीफुल इन बहरीन। क्लिक द बेल आइकन बटन फॉर माय न्यू वीडियोज़ नोटिफिकेशन। दुआओं में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।